हेलो सर, वी आर लाइव। नमस्कार साथियों, आज की प्रेस वार्ता में, विशिष्ट प्रेस वार्ता में आप सभी का स्वागत है। आज स्वर्गीय प्रधानमंत्री जी का, श्री राजीव गांधी जी का 30वां पुण्यतिथि है और यह एक ऐसा समय है, एक ऐसा दौर है जब सारा समाज, सारा मानव समाज, पूरा देश महामारी से लड़ रहा है। कांग्रेस पार्टी, पार्टी के नेता, अंग्रेज संगठन, हमारे आम कार्यकर्ता सभी अपनी सकारात्मक भूमिका निभा रहे हैं, योगदान दे रहे हैं। आज की विशेष पत्रकार वार्ता इसी विषय पर आयोजित है। हमारे साथ हैं अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव, संगठन प्रभारी श्री केसी वेणुगोपाल जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री पवन खेड़ा जी और भारतीय युवा कांग्रेस के लोकप्रिय अध्यक्ष, जो इस समय भी राज सामग्री बांटने में मशगूल थे, उन्हें बुलाया है विशेष आमंत्रण पर। हम सभी का स्वागत करते हैं। सर वेणुगोपाल जी, आई विल रिक्वेस्ट यू टू स्टार्ट द मीटिंग। ओवर टू यू। थैंक यू पवन केरा जी, थैंक यू प्रणव जी, थैंक यू श्रीनिवास जी, थैंक यू डियर ऑल मीडिया पर्सन, वेरी गुड आफ्टरनून ऑल आउट ऑफ यू। आई थिंक एवरीबडी कीपिंग सेफ एंड सिक्योर इन दिस डिफिकल्ट पीरियड्स। फ्रेंड्स, टुडे इज अ सोलम डे फॉर ऑल ऑफ अस। 30 years ago, our beloved leader Rajiv Gandhi had been brutally assassinated by destructive forces. Rajiv Gandhi's compassion and resolve to boldly take the road less traveled and implement out-of-the-box initiatives are legendary. His unfathomable dedication to change India and ushered India into the 21st century was unstoppable. His zeal to use information technology, telephony, and computers as tool of the equality and empowerment of India's people reflected his foresight. It is the only natural that the midst of the COVID-19 pandemic and unimaginable devastation, we rededicated ourselves to the life of a leader who not only dared to dream, but implemented life-altering transformation and changes. Millions of workers and leaders of Indian National Congress have therefore undertaken a special seva drive today in service of the people. Over last 1 year, Indian National Congress and its frontal organizations and its workers and leaders have completely dedicated themselves to the service of the people in time of COVID-19 pandemic. To heal, to hold hands, to share and alleviate the pains has been our sole motto, as guided by the Congress President and former Congress President Rahul Gandhiji. Subsequently, the Honorable Congress President constituted a high-level COVID-19 relief task on May 11, 2021, under the chairmanship of Sri Ghulam Nabi Azad to coordinate, to supervise, and guide the relief measures being carried out by the Congress Party across all the states and union territories of India ever since the overthrow of the second wave of COVID-19. The committee held extensive deliberation with the AICC General Secretaries in charge of respective states and union territories, Pradesh Congress Committee Presidents, the District Congress Committee Presidents, and the state control rooms. Pursuant to these deliberations, the task force arrived at a list of relief measures to be provided to the people throughout the crisis. Friends, these measures will continue for as long as required for the people of India. Our PCC office bearers, our frontal organizations, especially the Indian Youth Congress, has been stellar works towards COVID-19 relief with utmost humility. These are the most challenging times of every Indian. And you have been witness to how we stood shoulder to shoulder with the people of our country and the government in fighting the COVID catastrophe right since the beginning. We cautioned the government about the impending danger, giving constructive suggestions
to protect our people from this onslaught. Today is not the day to talk about the government's attitude. But it breaks our heart to realize that when congressmen and women are out in the field helping whomever can be helped with whatever possible, oxygen, medicine kits, ambulances, extra, but the party in power, the BJP, is busy maligning us, our leadership, through absolutely fakery. They created fake content just to divert attention from their own failure. We are happy that BJP and its leadership's bluff has been called. They have been exposed. We don't want to say anything about these serial offenders. We want to leave it to the highest court, that is People's Court. I could have demanded action from the BJP president, but what action can we can expect it if he himself is involved in peddling lies? Anyway, coming back to our today's important things, you know, all over India, our entire organization, Congress Party and Frontline organization, are actively involved in a lot of relief activities. Since April, across the country, the following initiatives have been organized. 1,600 ambulances have been arranged, out of which 456 have been arranged from the MLA LAD fund of various states. 1,600 ambulances have been arranged. 1,34,000 requests for hospital beds fulfilled. 64,000 requests for oxygen cylinders fulfilled. 15 lakhs home isolation kits arranged. 3,23,700 requests for critical COVID-19 medications fulfilled. 89,000 requests for teleconsultation fulfilled. 50,000 requests for oxygen concentrators fulfilled. 5,000 requests for plasma fulfilled. And 976 doctors on board for Hello Doctor, our free pan-India doctor teleconsultation initiative. Especially today, on Rajiv Gandhi's Martyrdom Day, we take this opportunity to place the efforts and rehabilitation undertaken so far, as also the special seva drive being undertaken. 1.50 lakh crore mask as a part of the nationwide Mask Up India awareness campaign. We have conducted throughout the country a Mask Up India campaign. 1.50 crore mask has been distributed through that. 25 lakh sanitizers and over 10 lakh home isolation medical kits as approved by the physicians. Food distribution drives for the poor and for those in need of assistance in and around hospital, funeral places, extra. 11 lakh dry ration kits for the poor who have been impacted by the pandemic. Create widespread awareness about the need to get vaccinated along with assisting people get registered for vaccination. Congress MLAs and MLCs from few states have set aside a significant amount from their MLA and MLC LAD funds to procure medicine for COVID-19 patients and distribute them for free. Friends, Congress Party will continue to be the service of every single Indian across the country, to hold their hands, to be of service, and to try and ease their troubles. This initiative will be ongoing for as long the pandemic continues. We have a weekly review mechanism to assess and guide our DCCs on the relief measures. The Congress Party considers it one and only
one duty is to serve and serve with humanity. Thank you. Thank you, sir. Pavanji. Thank you, Venugopal sahab. जैसा कि वेणुगोपाल जी ने बताया और आप सब जानते हैं कि आज हमारे देश के सबसे नौजवान प्रधानमंत्री, हम सबके लाडले नेता राजीव गांधी जी की 30वीं शहादत दिवस है। राजीव जी ने एक नौजवान भारत अपना सीना चौड़ा करके, सर उठाकर आत्मविश्वास के साथ 21वीं शताब्दी के दरवाजे पर दस्तक दे सके, भारत को उस डगर पे राजीव जी ही लाए। हम सब उनसे प्रेरणा लेते हैं। कई पीढ़ियां कांग्रेस की, राजीव जी की ईमानदारी, निष्ठा से प्रेरणा लेते हुए एक मंत्र जो कांग्रेस पार्टी ने उनसे सीखा वो है सेवा का। और वो मुहिम हम आज के दिन विशेष तौर पे, देश की स्थिति आप सबके सामने है, राजीव जी की याद में आज विशेष तौर पे हमने उस सेवा मुहिम पूरे देश में किस तरह से क्या क्या किया वो हम आपको आज बताएंगे। जब से ये पैंडेमिक चल रहा है तब से कांग्रेस, हमारी यूथ कांग्रेस, हमारी सेवा दल, हमारी महिला कांग्रेस, हमारी पूरी पार्टी पिछले एक साल से, कोविड का जब पहला दौर आया था तब से और अब तक, लगातार लोगों की सेवा में हम लोगों ने कोई कसर नहीं छोड़ी। लोगों का हाथ थामना आज क्या जरूरत है लोगों को, कि कोई उनका हाथ थामे, कोई मलहम लगाए। जख्म बहुत गहरे हैं पूरे देश में, हर व्यक्ति, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो अछूता रह गया हो कोविड। कांग्रेस अध्यक्षा माननीय सोनिया जी, हम सबके नेता राहुल गांधी बार बार पत्र लिखकर, सुझाव देकर, एक रचनात्मक सहयोग की दिशा में उन्होंने कई कदम बढ़ाए सरकार की तरफ। सरकार ने क्या किया, आज का दिन नहीं है कि उस पर ज्यादा चर्चा की जाए। बहरहाल कांग्रेस पार्टी भरसक प्रयास कर रही है, जहां तक संभव हो यथाशक्ति हम लोगों को राहत पहुंचा सके। हम सब राजनीति में हैं ही इसी। लोग पूछते थे, आप में से कुछ लोग भी पूछते थे, विपक्ष कहां है। आज पूरा देश पूछ रहा है सरकार कहां, विपक्ष क्या कर रहा है वो लोगों को दिख रहा। हमारे श्रीनिवास जी यहां बैठे हुए हैं, वेणुगोपाल जी यहां बैठे हुए हैं, सरकार क्या कर रही है यह भी सबको दिख रहा। जैसा कि वेणुगोपाल जी ने बताया, बीच महामारी के सरकार से उम्मीद थी कि लोगों के आंसू पोंछें, कुछ राहत पहुंचाएं, लेकिन सरकार और सत्ताधारी पार्टी एक काम में मशगूल रही, व्यस्त रही, कैसे विपक्षी दल को बदनाम करना है, नकली कागज बनाने हैं, लेटर हेड चुराने हैं, फोर्ज करना है, और वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इस सरकार को और सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ और सिर्फ एक चीज की चिंता रहती, कि प्रधानमंत्री की नकली छवि जो कि अरबों रुपए खर्च करके बनाई गई है वो छवि कैसे बचाएं, देश कैसे बचाएं, ये चिंता नहीं। देशवासियों की जान कैसे बचाएं ये चिंता नहीं, चिंता है एक नकली छवि को कैसे बचाएं। उसके लिए तमाम नकली कागज बनाएंगे, अब तो पूरे विश्व ने देख लिया, पोल खुल गई। और इसमें कोई हमें कोई खुशी की बात नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी की पोल खुल गई, हमें तो दुख होता है कि भारत की क्या छवि बना रहे हो आप। सत्ताधारी पार्टी भारत की कैसी छवि बनाकर पूरे विश्व के सामने पेश कर रही है, इस बात को देखते हुए बड़ा रंज होता है, बड़ा दुख होता है। खैर, मुद्दे पर आते हैं। माननीय कांग्रेस अध्यक्षा ने 25 अप्रैल को एक 4 सदस्य
कंट्रोल रूम बनाया था जो कि पूरे देश के कंट्रोल रूम्स के साथ जिसका समन्वय बनना था कोविड की राहत के दिशा में। तत्पश्चात 11 मई को हमारी कांग्रेस अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी ने कोविड 19 रिलीफ टास्क फोर्स गुलाम नबी आजाद साहब की अध्यक्षता में बनाया, इसमें 13 सदस्य हैं, इसमें से कुछ सदस्य यहाँ बैठे हैं, श्रीनिवास जी हैं ही, हमारे केसी वेणुगोपाल जी हैं ही। इस टास्क फोर्स ने लगातार महासचिवों से, प्रदेश अध्यक्षों से, जिला अध्यक्षों से वार्तालाप की, चर्चा की, समझा कि जमीनी हकीकत क्या है, क्या आवश्यकताएं हैं लोगों की, क्या कमियां महसूस हो रही हैं देश में, और उस दिशा में एक लिस्ट बनाई और पूरे देश के हमारे जो पीसीसी प्रेसिडेंट्स हैं, डीसीसी प्रेसिडेंट्स हैं, कंट्रोल रूम्स हैं, उन सब से चर्चा करने के बाद ये लिस्ट सबसे साझा भी की। जो राहत हम पूरी सिंसेरिटी के साथ और ह्यूमिलिटी के साथ इस देश के लिए कर पाए हैं अब तक, थोड़ा साझा करना चाहते हैं आपसे। 1600 एम्बुलेंसेस पूरे देश में, और इस 1600 में 456 एम्बुलेंसेस एमएलए लैड फंड की तरफ से अपनी अपनी सरकारों को दी गई। कुल मिलाकर 1600 एम्बुलेंसेस मुहैया कराई गई और आने वाले दिनों में यह संख्या बढ़ेगी। इसमें यूथ कांग्रेस ने जो एम्बुलेंसेस लगाई हैं वह भी शामिल हैं, एनएसयूआई ने लगाई हैं वह भी शामिल है। 1,34,000 जो रिक्वेस्ट, जो निवेदन आए थे अस्पताल में बिस्तरों की व्यवस्था करने के लिए, वो कांग्रेस के सजग कार्यकर्ताओं ने, नेताओं ने, सिपाहियों ने मुस्तैदी से कोशिश करके वो बंदोबस्त कराया। 64,000 जो निवेदन आए थे ऑक्सीजन सिलेंडर्स के, लोगों से मांग आई थी, वो हम सब ने मिलकर, अलग अलग राज्यों का ये सब मिलाकर आपको आंकड़ा दे रहे हैं, वो हम सब ने मिलकर मुहैया कराए। 15,00,000 होम आइसोलेशन किट्स वितरित किए गए, ये मैं आज तक का आंकड़ा आपको बता रहा हूं, आज विशेष मुहिम है तो आज थोड़े ज्यादा किए गए हैं। 3,23,700 जो दवाइयां जो कोविड के लिए आवश्यक होती हैं वो बांटी गई। 90,000 जो टेली कंसल्टेशन, जो हमारी डॉक्टर्स हेल्पलाइन है उसमें जो रिक्वेस्ट आए थे, एग्जैक्ट 89,000 है, वह सुने गए और उनको राहत पहुंचाई गई। 50,000 ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स की राहत पहुंचाई गई। 5,000 प्लाज्मा, उसमें श्रीनिवास जी की यूथ कांग्रेस ने विशेष तौर पे बड़ा योगदान दिया। 976 डॉक्टर हमारे, हेलो डॉक्टर जो हमारी AIPC के तहत चल रही है पूरे हिंदुस्तान में, एक डॉक्टर टेलीकंसल्टेशन सर्विस जिसके विषय में यहीं एक प्रेस वार्ता के जरिए आपसे साझा किया था, वो अभी भी चल रही है और बहुत अच्छी उसकी रिपोर्ट्स, लोग बड़े संतुष्ट हैं इस तरह की सेवा से। आज राजीव जी की शहादत दिवस पर हम अपने आप को एक एक कांग्रेस का सिपाही, एक एक कांग्रेस का कार्यकर्ता पुनः समर्पित करता है उस आदर्श को, उस रास्ते को जो राजीव जी ने हमें दिखाया था। आज जो विशेष मुहिम चलाई गई उसके तहत 1.5 करोड़ मास्क पूरे देश में, अलग अलग राज्यों में, अलग अलग जिलों में बांटे गए, मास्क अप इंडिया कैंपेन मुहिम की तहत 25,00,000 सैनिटाइजर्स और 10,00,000 होम आइसोलेशन किट्स, मेडिकल किट्स जो कि डॉक्टरों से अप्रूव्ड हैं, वो वितरित किए गए। भोजन की व्यवस्था खास तौर पे अस्पतालों के आसपास, बाहर जहां रिश्तेदार मित्र बैठे होते हैं, क्योंकि कई जगह लॉकडाउन हो रखा है, भोजन की व्यवस्था शमशानों और कब्रिस्तानों के बाहर। 11,00,000 ड्राई राशन जिसको कहते हैं, चावल, दाल, आटा, गेहूं, इस तरह के राशन के पैकेट्स वितरित किए गए। और वैक्सीनेशन की दिशा में लोगों को जो मुसीबतें आ रही, रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे, ऑनलाइन में दिक्कतें आ रही हैं, तो उनको मदद करने के लिए और
गांव देहात में वैक्सीनेशन के प्रति सजग करने के लिए लोगों को की आवश्यक है। कांग्रेस पार्टी का इतिहास खास तौर पे जिस महान नेता की याद में आज हम यहाँ आपके सामने पेश हुए हैं, राजीव जी के वक्त 1985 में जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चला था वह सबके लिए एक प्रेरणा का स्रोत है। तो कांग्रेस पार्टी को एक मसल मेमोरी जिसको अंग्रेजी में कहते हैं वो हमारे पास है कि कैसे इस तरह की मुहिम चलाई जा सके, कैसे लोगों को जागरूक किया जा सके वैक्सीन को लेकर। हमारे कुछ राज्यों के MLCs और MLAs ने अपना फंड का एक काफी बड़ा हिस्सा दवाइयों के लिए आवंटित किया है। कांग्रेस पार्टी आज जो मुहिम हमने शुरू की है उससे पहले जो हम एक साल से मुहिम चला रहे थे, आने वाले दिनों में जब तक ये महामारी है और इसका प्रकोप है, हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि महामारी जल्दी समाप्त हो, लेकिन जब तक ये महामारी का प्रकोप है कांग्रेस पार्टी का एक एक कार्यकर्ता एक एक नेता समर्पित भाव से सर झुकाकर सेवा के कार्यों में लगा रहेगा। धन्यवाद। धन्यवाद पवन जी। वेणुगोपाल सर, बिफोर वी टेक द क्वेश्चंस, श्रीनिवास जी वाज रिक्वेस्टिंग दैट श्रीनिवास आल्सो ही वाज सीकिंग योर परमिशन टू गो सर। श्रीनिवास जी, या या, ही हैज टू टेल हिज एक्सपीरियंसेस। एक्चुअली श्रीनिवास इज द रोल मॉडल ऑफ एक्चुअली दिस रिलीफ एक्टिविटीज ऑफ दिस पीरियड इटसेल्फ। ही वाज इन अ हरी, ही वाज सेइंग दैट आई वांट टू रश, आई सेड नो, प्लीज वेट, सीक परमिशन ऑफ सर। श्रीनिवास जी, कैन यू हियर, हिज वीडियो इज ऑफ। वेणुगोपाल जी और पवन खेरा जी, प्रणव जी, विनीत जी, सभी पत्रकार साथ, मैं आदरणीय राहुल गांधी जी को, सोनिया गांधी जी और प्रियंका गांधी जी को धन्यवाद करना चाहता हूँ जो मार्च 7 तारीख को यूथ कांग्रेस का नेशनल एग्जीक्यूटिव रहा, उसमें राहुल गांधी जी आके हम लोग के लिए जो Wave 2 आने वाला है, आप लोग पूरा तैयार रहना। जो नेशनल एग्जीक्यूटिव में सारे प्रदेश अध्यक्ष और सारे नेशनल ऑफिस बेरर्स थे, उस दिन दोबारा हम लोग का जो रोड मैप तय हुआ इस कोरोना महामारी में, हम सब लोग जो भी जो पॉलिटिकल प्रोग्राम साइड पे रखे, दिल से लोगों को सेवा करने के लिए जो राहुल गांधी जी ने जो आदेश दिया, वो आदेश अनुसार देश भर सभी युवा कांग्रेस का कार्यकर्ता लगातार, और कांग्रेस पार्टी का सारे PCC, AICC, जनरल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, सब लोग का सपोर्ट से बहुत अच्छी लेवल पे हर जगह युवा कांग्रेस लगातार काम कर रहे हैं। हम आगे भी करते रहेंगे। कौन क्या कह रहा है, कौन क्या बोल रहा है, लगातार कोई नया किट लेके आया, इसके ऊपर हमने ज्यादा चर्चा नहीं करते हैं। हम लोगों को इस समय में सेवा करने का जरूरत है, जो इस देश पर सबसे जो मुसीबत समय है। आज पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय भारत रत्न राजीव जी का सादर दिवस पर लगातार जो कांग्रेस पार्टी का नेता का जो आदेश है, लोगों को मदद करना, लोगों के साथ रहना, उसके मुसीबत में उनका दुख में शामिल होना, और बहुत सारा ऐसे ऐसे जो सिचुएशन हम लोग ने अभी देखने को मिला है, लोग लगातार किस तरीके के लोग उनके परिवार में फादर को खोया, मदर को खोया, उस परिवार का हालत कोई सोच नहीं सकते किस लेवल पे है। और पूरा देश इस कठिन समय में, मैं ज्यादा राजनीति किसी के ऊपर, हम लोग का संस्कृति भी नहीं है किसी के ऊपर ज्यादा ये ना बोले, हम लोग लगातार सेवा करेंगे और सेवा और अच्छी लेवल पे नीचे तक, जो अभी गांव तक जा रहे, जो कोरोना महामारी गांव तक फैल रहा है, गांव में भी इस कोरोना महामारी के खिलाफ फाइट करना है तो वैक्सीनेशन का सबसे बड़ा जरूरी वेपन है। हम लोगों को अवेयरनेस करना है उसके बारे में, और गरीब मजदूर के पास कोई, उनके पास ऐसे स्मार्टफोन नहीं है, उन लोगों के लिए एनरोल करना जो मुश्किल होता है, उसमें भी लोगों को एनरोल करना उन लोगों के लिए वैक्सीनेशन के लिए, तमाम ऐसे चीज़ों पे, और जो परिवार में जो फादर को या मदर को या उनको भी ऐसे परिवार को आइडेंटिफिकेशन करना,
लोगों को मदद करना और मास्क सैनिटाइज और पीपी किट तमाम चीजें है इस समय में लोगों को जरूरत है वो बांटने का काम करेंगे और बात करने को मौका दिया के सी वेणुगोपाल जी को मैं धन्यवाद करता हूँ। Okay, thank you, Srinivas ji. Sir, we'll take questions. I'll invite Siddharth from NI wanted to ask the first question. सर नमस्कार मेरा सवाल सर प्रधानमंत्री के बयान को लेकर है प्रधानमंत्री ने आज ये कहा है कि लड़ाई लड़नी है लंबी लड़ाई लड़नी है अभी देश को साथ ही साथ वो आज इमोशनल भी हो गए थे बात करते करते और उन्होंने ये भी कहा कि जो है ब्लैक फंगस भी एक नया चैलेंज आ गया है प्रिपेयर करना है फोकस करना है और कॉन्सेप्ट का नाम दिया उन्होंने जहां बीमार वहां उपचार कंटेनमेंट जोन बनाकर डोर टू डोर मेडिसिन देने की बात उन्होंने कही है इस पर इस बयान को कैसे देखते हैं कांग्रेस पार्टी एक्चुअली द प्राइम मिनिस्टर इज टेलिंग द ट्रूथ नाउ व्हिच वी हैव नोटिस ब्रिंग रोट हिज नोटिस वन ईयर बिफोर इटसेल्फ कांग्रेस पार्टी ऑलरेडी given caution to the Prime Minister of India that big tsunami is coming. Our own leader Rahul Gandhi cautioned the government. But that point of time, everybody taken it very lightly. And on the other side, they are making trolls of Rahul Gandhi. And Prime Minister himself told that this war will be end within 18 days. That was the commitment given by the Prime Minister. But now he is realizing this is a long war, but for fighting this long war, how much precaution has been done by the central government? That is the country is now asking. How much is the precaution? What precaution has been given? Now we are talking about the black fungus. Okay, black fungus is also creating a huge and huge suspicion among the people of the country. But what the government, some of the government has declared it is an epidemic. Some other government did not done it. We didn't understand what type of homework has been done by the central government for addressing this grave situation. This is what the Congress party is telling to the country from the beginning itself. Therefore, I think instead of speeches, instead of advices, Prime Minister has to act. At least now onwards. Action is missing, totally missing. Action from the central government, action from the prime minister is totally missing during this entire pandemic period. Now country is asking again and again, what action instead of speeches, instead of advices, we need action from the central government. What the government is giving for the poor people of the country. Most of the states are now in lockdown. People are jobless. What the government is going to do? There is no answer. Oxygen shortage was there. What is the government's major plan for this? Medicine shortage, black fungus. The doctors are telling us that the cure for this black fungus, which some medicines are there, that medicine scarcity is there in everywhere. What this government is doing for fulfilling for foolproof medicine for this black fungus? We didn't understand. Okay, thank you, sir. Pavanji, you want to add something? Sir, Hindi sir, mein main chahunga sir, to English mein bola main wahi lagbhag haan. Hindi mein wahi bol leta hun. और सर एक और इसमें ऐड करना चाहूंगा अभी राहुल गांधी ने ट्वीट किया है राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि वैक्सीनेट कर किया जाए वैक्सीनेशन पे जोर दिया जाए और उन्होंने आंकड़ा भी ट्वीट किया है कई डिस्ट्रिक्ट्स ऐसी हैं जहां पर जो है बहुत कम मात्रा में अभी तक वैक्सीनेशन हुआ है और वैक्सीन पहुंची। सिद्धार्थ जी जो आपने पहला प्रश्न पूछा जिसका अंग्रेजी में वेणुगोपाल जी ने जवाब दिया था आज अपराध बोध में प्रधानमंत्री अगर कुछ आंखें नम कर देते हैं आंसू बहाते हैं तो जो करोड़ों लोगों को खून के आंसू पीने पड़े क्या वो धुल जाएंगे क्या वो दर्द मिट जाएगा
किसी परिवार में माँ, किसी में बेटा, किसी में पिता, किसी में भाई, किसी में पति, किसी में पत्नी, किसी में बच्चे, जिनका ये नुकसान हुआ है, क्या वो भरपाई हो सकती है? क्या भूल जाएगा देश किस तरह से समय से पूर्व अपनी पीठ थपथपाई जा रही थी, विशेषज्ञों की सलाह को अनसुना किया जा रहा था, विपक्षी दल के नेता अगर आपको आगाह कर रहे थे कि सुनामी आने वाली है, उनको उनकी हंसी उड़ाई जा रही थी, ये कोई भूल सकता है? आज आप संवेदना दिखा रहे हैं, अपराध बोध है आपके मन में, आपको नींद आती होगी? हम और आप जो कि दिन भर नजारे आप टीवी पर दिखाते हैं, या जो हम और आप आसपास देखते हैं, कार्यकर्ता हमें जो बताते हैं, क्या हमें नींद आती है? हमें तो नींद नहीं आती। और अब इस बात का समाचार बने कि प्रधानमंत्री ने दो आंसू टपका दिए, माफ कीजिएगा, ये देश प्रधानमंत्री से बड़ा है। प्रधानमंत्री की के आंसुओं से कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण है इस देश के एक एक नागरिक का आंसू। जो एक साल जो गलतियां हुई हैं, वो आंसू रोके जा सकते थे, वो जाने बचाई जा सकती थी। राहुल जी ने जो भी वैक्सीन पर बोला, वेणुगोपाल जी कहना है? या प्लीज। ये एक बार फिर कांग्रेस पार्टी के हमारे राहुल गांधी जी फिर से आगाह कर रहे हैं। दर्जनों ऐसी सलाहें वो दे चुके हैं, समय से पहले आगाह कर चुके हैं कि साहब ये मुसीबत आ रही है, आपका ध्यान नहीं है इस तरफ। वैक्सीन नीति पर प्रश्न उठाना आज पहली बार नहीं, पहले भी उठाया कि आपने किस तरह से केंद्रीकृत किया था उस वक्त निर्णय लेने की तमाम प्रक्रिया को, और जब बात हाथ से निकल गई तो अब आप उसका विकेंद्रीकरण कर रहे हैं। यू have all authority centralized in you, and when you fail you try and decentralize responsibility. It doesn't work this way. Desh ke shahron mein ye halat hai vaccine ki, ki logon ko slot nahi mil rahe. Delhi ki ye halat, bade bade shahron ki ye halat. To gaon mein, chote shahron mein kya sthiti hogi vaccine ki, wo aap dekhiye। वहां सोशल मीडिया नहीं है, वहां इंटरनेट नहीं है, वहां आप जैसे कुछ बहादुर पत्रकार जाते जरूर हैं, लेकिन ज्यादा पत्रकार भी नहीं है। वहां क्या स्थिति है ये देखिए। जी नेक्स्ट। थैंक यू पवन जी, आई विल टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन। आनंद फ्रॉम इंडिया टुडे। आनंद पवन जी हम भी हैं, आप इंगित करिए हम आपके पास आएंगे। आनंद प्लीज कम इन। My question is about the toolkit response from the Twitter. Now that it has flagged the post of Dr. Sambit Patra as a manipulated media, what about the action on the complaints which have been filed by the Congress Party? We are aware of two such complaints, one filed to the Delhi Police Commissioner by the AICC research cell and the social media cell, and the other one was filed by the Youth Congress. Is the Congress Party following those complaints as well with the police department? What is the response? What is the progress? If you can please share with us. Hindi and English first. We will, the law will take its own course. We will continue the legal remedies. Law will take its own course. Yes, sir. Yes. Yes, and the only information is that the Delhi Police has acknowledged our complaint. They have received our complaint and they have lodged it, sir. This was today only. Definitely, we will follow it up. Ji, sir. Ji, sir. Anand bhai, that satisfies your question. Hindi as well, sir. Theek hai. So, jaisa ki aapko. Can I just ask a follow up? Ji, okay. This is Sandeep. Yes. Because the questions are, the question is related, Bhavan. Yeah. So. My question is that, Twitter has only flagged one of the tweets of Sambit Patra as a manipulated media, but the Congress demand was much larger, I think. They wanted the removal of those tweets. They wanted suspension of at least four people by name they had given them in their complaint, and also the police complaint. So are we going to see a more aggressive response from the Congress
after the fact, I mean, after the Twitter has flagged this as manipulative media? Actually, the Congress stand has been validated by this Twitter action itself. What Congress is telling for the last so many days and so many years about the BJP's false propaganda and spreading lies is actually validated by this single incident itself. On the case of the follow-up of these cases and the action from the Twitter, definitely we will take a note of it, and we will have a further discussion, and we will finalize it. Thank you, sir. तो मैं जो हिंदी में आनंद पटेल जी आपने बोला था, जो वेणुगोपाल जी ने कहा, मैं उसको हिंदी में जरा बता देता हूं. जो ट्विटर ने एक्शन लिया, उस बात से कांग्रेस का जो एक स्टैंड था उसका अनुमोदन होता है कि यह अव्वल दर्जे का फर्जीवाड़ा किया गया था. आपने पूछा, संदीप फुकन ने जी ने भी पूछा कि क्या हम ट्वीट हटवाएंगे. दुनिया को देखना चाहिए मैनिपुलेटेड मीडिया लिखा हो, दुनिया को मालूम पड़ना चाहिए कि भारत की सत्ताधारी पार्टी किस तरह से फरेब करके बीच महामारी के अपना कर्तव्यों का निर्वहन नहीं कर रहे, बल्कि और जो लोग काम कर रहे हैं उनको रोकने का प्रयास कर रहे हैं. यह बात लोगों को दिखनी चाहिए. रही बात पुलिस कंप्लेंट की, जैसा कि वेणुगोपाल जी ने कहा, कानून की प्रक्रिया है, बिल्कुल चलेगी, बिल्कुल होगी, और कांग्रेस पार्टी ने यह ठाना है कि इस तरह से इनको हम नजरअंदाज नहीं करेंगे. आज पहली बार नहीं हुआ, कई बार ये इस तरह से हम पर झूठे हमले, नकली फोटोशॉप कर करके इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी थी. अब बहुत हुआ, हर बात का जवाब दिया जाएगा, ऊंची आवाज में दिया जाएगा, बार बार दिया जाएगा. इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए. शर्म आनी चाहिए सत्ताधारी पार्टी के अध्यक्ष को कि आज भी वो ट्वीट है उनकी टाइमलाइन पर. शर्म आनी चाहिए कैबिनेट में बैठे उन बड़े बड़े मंत्रियों को जिनका काम आज कोविड की महामारी में लोगों को राहत पहुंचाने का था. उन्हें भी शर्म आनी चाहिए कि आज भी वो ट्वीट उनकी टाइमलाइन पर है. ये है मोदी जी का कैबिनेट. पूरा विश्व देख रहा है कि ये कैबिनेट में बड़े बड़े मंत्री कितनी ओछी हरकतें कर रहे हैं. यह बात सबको दिखनी चाहिए, बार बार दिखनी चाहिए. थैंक यू भवन जी. आई विल टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन. संजीव चोपड़ा फ्रॉम पीटीआई, आफ्टर दैट सुप्रिया फ्रॉम डीवीएनआई. संजीव प्लीज कम इन. थैंक यू पवन जी. नमस्कार वेणुगोपाल जी. आई वांट टू नो दैट इन द मिडस्ट ऑफ द पेंडेमिक देयर इज काइंड ऑफ इनफाइटिंग गोइंग ऑन इन द पंजाब यूनिट विद द चीफ मिनिस्टर एंड अ फॉर्मर मिनिस्टर इन हिज कैबिनेट मिस्टर नवजोत सिंह सिद्धू. You know, at loggerheads with each other, and they're going public against each other. So I just want to know whether the Congress High Command has taken some note of it, and you know, and whether you know, I believe some committee has been constituted to look into it and you know, sort out the differences between them. This is strictly an organizational question. Yes, of course, internally we are watching the situation, little bit situation in the Punjab. Definitely, party high command will take a call on that. I don't want to add further. No, you're saying it's an organizational issue, but it is now in public domain. That's why I told we are watching that development. Okay. We will take a call on that, definitely. Okay, sir. Thank you. It's a different occasion, Sanjeev. Some other day we'll take the question. I understand. Thank you. The next question, TV's Nine Supriya Bhardwaj. Supriya, are you there? Venugopal sir and Pavan sir, my question is to both of you. First and foremost, the question is on vaccination, the Suo Moto. There is a shortage of vaccination, but we are also hearing that Congress party has started a new vaccination helpline drive where they are going to go and help people in rural area to get registered. Can you throw some light on this one? This is the first question as far as the vaccination is concerned. And second being that of the situation which is panning out in the rural areas, because across the country there are reports coming in that the medical facility in the rural areas is missing. So can you tell throw some light as to what is the steps that Congress party is going to take to help people in the rural areas? Of course, the vaccination issues become
become very, very difficult situation for the country, because now everybody is hoping for the vaccination. The situation is like that, but there is no availability of the vaccine. That is the truth. There is no proper planning for the vaccination by the central government. That is why that situation now is raised. Definitely, Congress party is attempt to help the people in rural area to have a registration of vaccination. This is what the Congress party is doing. Being a member of our control room, I think Pavan can tell in details about these things. Sudeji, as Srinivasji also informed you, there is a drive at two levels. One is the awareness drive across the country, especially in the rural areas, about the need, the absolute necessity for vaccination. Number two is to facilitate. You've seen how difficult it is, even in urban areas, in big cities, for people to get a slot. People are finding the online mechanism very user unfriendly in urban areas. We have, as Rahulji once tweeted last week, half of the country, more than half the country, is not covered by internet. What about those areas? So that's where the second level of our campaign starts, which is to go and facilitate through our organizational structure, to go and facilitate their registration, to help them, to handhold. But our work will only succeed if there are vaccines available. Now, how do you ensure that? The kind of mess this government has landed the entire country into as far as the vaccine is concerned. Total confusion everywhere. Total policy paralysis when it comes to vaccination. Today, they'll say something. Tomorrow, they'll say something else. Day before yesterday, they said that they have conquered COVID without vaccine. This was the Prime Minister saying it. So between day before yesterday and today and tomorrow and yesterday, the kind of confusion this government has created, we as our party, we first want to remove that confusion. People are absolutely confused about the vaccines. Now, when it comes to when will they get the vaccines, please ask Mr. Modi. Thank you, Pavan ji. Pavan sir, isko Hindi mein bol dete. Agar Pavan ji, isko Hindi mein bol dete. Ji, ji, ji. जैसा कि वेणुगोपाल जी ने आपको बताया, इससे पहले श्रीनिवास जी ने भी प्रेस वार्ता में बताया, वैक्सीन से संबंधित जो हमारी मुहिम है वो दो चरणों में है। पहले चरण में हम जागरूकता अभियान लाएंगे, और जागरूकता अभियान कांग्रेस के लिए आसान इसलिए है क्योंकि हमने हमारे प्रिय नेता स्वर्गीय राजीव गांधी के वक्त एक यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम 1985 में आया था। वो अनुभव हम सबके पास है, हम सीखे हैं, हमारे कुछ नेता अभी भी हैं जो उस अनुभव में साझा थे, उनसे भी हम समझते रहते हैं। दूसरे चरण में जो मुसीबतें शहर के लोगों को आ रही हैं, बड़े बड़े शहरों में भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में जो मुसीबतें आ रही हैं, स्लॉट नहीं मिल रहे हैं, तो सोचिए आप, जहां जैसा कि राहुल जी ने बताया था पिछले सप्ताह एक ट्वीट के माध्यम से, आधे से ज्यादा हिंदुस्तान पे इंटरनेट नहीं है, उस हिंदुस्तान के बारे में तो कोई सरकार में तो सोच दिख नहीं रही। अरे वो तो शहरों के ही बारे में नहीं सोच रहे, तो गांव के बारे में इस सरकार से उम्मीद करना कि वो सोच लेंगे बिल्कुल असंभव है। तो वहां भी ना केवल जागरूकता फैलाई जाएगी, वहां हम रजिस्ट्रेशन में उनकी मदद करेंगे, हमारे कार्यकर्ता उनकी मदद करेंगे, गांव गांव ढाणी ढाणी में ये एक ब्लूप्रिंट बना रहे हैं। हमारी जो कमिटी है, टास्क फोर्स है, जिसमें वेणुगोपाल जी हैं और अध्यक्ष गुलाम नबी आजाद साहब हैं। लेकिन जो तीसरा सबसे महत्वपूर्ण है वो है वैक्सीन की उपलब्धता। अब वैक्सीन की उपलब्धता के विषय में तो आपको मोदी जी से पूछना चाहिए, क्योंकि परसों तो इन्होंने कह दिया कि बिना वैक्सीन के हमने जीत लिया, कल कुछ और कहा, आज कुछ और कह रहे हैं, कल कुछ और कहेंगे। तो इस पूरे वैक्सीन प्रकरण में जिस तरह का इन्होंने लोगों के मन में एक भय पैदा कर दिया है, अविश्वास पैदा कर दिया है, कंफ्यूजन पैदा कर दिया है, उसको दूर करना अपने आप में एक बहुत बड़ी मुहिम है। लेकिन यह सवाल हम सबको मिलकर मोदी जी से पूछना चाहिए कि वैक्सीन कब उपलब्ध होगी शहरों में, गांवों में, छोटे कस्बों में।
Sorry, Amlendu, you have been waiting for a long time. Four more questions. Thank you. And after that, shut up. हाँ, मेरा कुछ सवाल है जो आप लोगों ने जो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और सहयोग के लिए बहुत लोगों ने आपसे जो सहयोग मांगा उसमें बीजेपी के कितने लोग थे, कौन कोई बड़े नेता भी थे जिनको आप लोग सहयोग दिया हॉस्पिटलाइजेशन का हो या और किसी भी तरह का? दूसरा सर यही मेरा सवाल है सर। देखिए आपका सवाल बड़ा रोचक है लेकिन जब कोई मदद मांगता है तो उससे कम से कम कांग्रेस पार्टी में तो यह संस्कृति नहीं है पूछा जाए कि आप किस पार्टी के हैं या आपकी विचारधारा क्या है, आपके धर्म क्या है, आपकी जाति क्या है, आप किसको वोट देते हैं, ये सब नहीं पूछा जाता। हमारे कोई भी धर्म हो, हिंदू धर्म हो, इस्लाम हो, क्रिश्चियनिटी हो, सिखिज्म हो, किसी भी धर्म में सेवा का जो एक स्थान है वो सबसे बड़ा स्थान, और कांग्रेस पार्टी इन्हीं आदर्शों पे चलती है जो हम सब धर्मों से सीखे हैं। सेवा करते वक्त पूछा नहीं जाता कि आप कौन हैं, आपकी क्या जाति धर्म है, आप क्या विचारधारा रखते हैं, तो हमने ये नहीं पूछा और ना ही आगे पूछेंगे। We'll move to the next question. Sadawat from Rajasthan Patrika. मेरा सवाल जैसे पंजाब को लेकर जो बात हुई है कि पंजाब में क्राइसिस चल रहा है, इसी तरीके से राजस्थान में भी क्राइसिस है। एक एमएलए हेमराम चौधरी सदा बात ये रहने दीजिए, आज अलग मौके पे हम डिस्कशन करें, आज ही पे रहने दीजिए सवाल, फिर अगली बार ये होंगे तो हम इसी से सवाल पूछेंगे। अजय झा जी सवाल पूछना चाहते हैं। अजय जी पूछे। संदीप स्वर्णकार आप पूछ लीजिए, अजय बिरकाल से सुन नहीं रहे हैं। हेलो। हाँ प्रणव जी आवाज आ रही है? हाँ आ गई। प्रणव जी बस ये क्लेरिफिकेशन चाहिए था कि क्या पंजाब को लेके कोई कमेटी बनाई गई है, 3 सदस्य कमेटी, इसको यस या नो में क्लेरिफाई कर दीजिए। सर सर हिला रहे हैं, वेणुगोपाल जी सर हिला रहे हैं। नो नो आई एम नॉट अवेयर ऑफ दैट एनीवे। अभी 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 नहीं हुआ। यू योरसेल्फ आर यू बट यू पीपल आर क्रिएटिंग न्यूज़ एवरी डे, हाउ कैन आई आंसर दिस क्रिएटिंग न्यूज़। वेणु सर आर यू डिनाइंग? I told you I'm not aware of that. Anyway, I'm not aware of that. I was told already Congress President is, Congress High Command is watching on the issue. That's all I'm saying. Okay. Thank you, sir. Okay. I'll take the next question. Sandeep Swankar from Vartman News. Sandeep, please ask. हाँ नमस्कार पवन जी, नमस्कार वेणुगोपाल जी। मेरा क्वेश्चन ये है, दो छोटा छोटा क्वेश्चन है। एक जो कोविड सिचुएशन, वैक्सीनेशन, वैक्सीन सिचुएशन, ऑक्सीजन एक्सेट्रा लेके जो पीएम ने 2 दफे डीएम के साथ मीटिंग किया, वर्चुअल मीटिंग, तो कल जैसे चीफ मिनिस्टर लोगों चीफ मिनिस्टर को बुला के भी बोलने नहीं दिया जो प्रोटेस्ट किया ममता बनर्जी ने, तो इसके ऊपर क्या कहेंगे? सिर्फ मोदी जी ने ही, प्राइम मिनिस्टर ने बोला, बाकी स्टेट्स को बोलने नहीं दिया। एक तो ये है, और सेकंड क्वेश्चन ये है, जो वेस्ट बंगाल में जो इलेक्शन में रिजल्ट आया उसको लेके हमारे बीरप्पा मोइली जी ने जो क्रिटिसाइज किया और अधीर चौधरी को विक्टिमाइज करने का कोशिश किया, इसके ऊपर पार्टी का स्टैंड क्या है? संदीप जी कल भी सवाल का जवाब आप लोगों ने पूछा था, मेरे ख्याल आज रहने दीजिए सवाल को। अच्छा ठीक है, तो उससे पीएम और ममता बनर्जी वाला उसमें जी पवन। देखिए जो हमारी संघीय व्यवस्था है, देश में प्रधानमंत्री तो प्रदेश में मुख्यमंत्री, जिले में डीएम तो देश में कैबिनेट सेक्रेटरी, व्यवस्था बड़ी स्पष्ट है। फरवरी में मोदी जी संसद में आईएएस अफसरों के खिलाफ जिस तरह से बरस रहे थे, लोग हतप्रभ थे। कल जब मुसीबतें इन्होंने अपनी खुद इतनी बना ली, देश के लिए इतनी मुसीबतें पैदा कर दी मोदी जी ने, कल अफसरों के साथ उन्होंने चर्चा की, मुख्यमंत्रियों को वहां बैठाया और उनको बोलने नहीं दिया। ये संघीय व्यवस्था ऐसे नहीं चलती। जैसे आप प्रधानमंत्री हैं देश के, वैसे वो मुख्यमंत्री हैं प्रदेश के।
दो पहिए हैं, एक राजनीतिक नेतृत्व का पहिया होता है, दूसरा प्रशासनिक ढांचा होता है। तो आपने मुख्यमंत्रियों का भी रोल खुद ले लिया। ये जो कैमरा की और स्पॉटलाइट की जो एक लालच है, हर जगह अगर बोले तो वही बोले, सुनाई दे तो वही सुनाई दे, दिखाए दिखाई दे तो वही दिखाई दे, ये इसी वजह से आज देश की यह स्थिति हुई। और जब स्थिति खराब हो जाए तो नदारद। ये कम से कम व्यवस्था का तो सम्मान करिए। आपने बुलाया है मुख्यमंत्रियों को, ये देश बोलता है अपने चुने हुए प्रतिनिधियों के मार्फत बोलता है, पंचायत व्यवस्था के जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं, मुख्यमंत्री हैं, एमएलए हैं, एमपी हैं, एमएलसी हैं, उन तमाम लोगों के मार्फत, पत्रकार हैं, आप सबके मार्फत ये देश बोलता है। प्रधानमंत्री सुनने को इच्छुक नहीं है, वो सिर्फ बोलना चाहते हैं, वो सिर्फ सुनाना चाहते हैं। धन्यवाद जी। तीन सवाल और हैं। सिद्धार्थ, क्या और भी सवाल है आपके पास? सर, वैक्सीन को लेकर सवाल है मेरा, अगर आप अभी कहें तो मैं भी पूछूं या अंत में मेरा नंबर आए जो और लोग पूछ रहे हैं तो उनके बाद। हाँ, ये अब्दुल बारी है, अब्दुल बारी जी और राकेश। हाँ सर, मैं पूछ रहा हूँ, पूछ सकता हूँ? गुड आदाब, नमस्कार। बहुत लंबा हो गया है, संक्षेप रखिएगा। हाँ, संक्षेप ही कब पूछ रहा हूँ मैं, ये कह रहा हूँ सिर्फ ये कि इन द एब्सेंस ऑफ कंटिजेंसी प्लान फ्रॉम द गवर्नमेंट टू टैकल दिस सेकंड वेव, डिवास्टेटिंग वेव, मनमोहन सिंह से लेकर राहुल गांधी, सोनिया गांधी सभी कह रहे हैं, बार बार जो तो कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई ऐसी कंसोलिडेटेड पॉलिसी गवर्नमेंट की तरफ से नजर नहीं आ रही है। व्हाट डू वांट टू से अबाउट इट? He's asking, sir, the government does not show any contingency plan. In the failure of any plan, what do you think? What should be done? Actually, that is what we are telling. The Parliamentary Standing Committee of the Health Department itself very clearly given alarm to the central government about the vaccination, about the COVID-19 hospital beds availability, everything, but government did not take any fruitful action to address this concern. You can imagine when a parliamentary committee recommendation during this COVID period also been totally neglected by a central government, what we can call about this? Actually, this is really a criminality things. This government of India actually the leading the patients of COVID-19 to जी प्रणव जी। अच्छा, वैसे तो आज का दिन सवाल पूछने का नहीं है, लेकिन फिर भी मैं वैक्सीन पर एक सवाल पूछता हूँ। अभी कल बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा कि उसने बहुत निराशा व्यक्त की, बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस और उनके साथ के चीफ जस्टिस ने, कि कोई वैक्सीन पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों की, सॉरी बीएमसी की वैक्सीन पॉलिसी से वो बहुत दुखी हैं। तो लेकिन एक सवाल, बड़ा जायज सवाल उठाया कोर्ट ने कल, हालांकि एवरी कोर्ट हैज डिक्लेयर्ड द न्यू वैक्सीन पॉलिसी इज द रेसिपी ऑफ क्योर्स, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन एक ये जेन्युइन सवाल उठाया कि जो लोग विकलांग हैं, जो लोग बहुत ज्यादा जिनकी उम्र हो चुकी है, और जो लोग ऐसे हैं जिनके परिवार, जो जैसे नर्सेज हैं, डॉक्टर्स हैं, उनके परिवार वाले हैं, या कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत बीमार हैं, उनको घर जाकर के वैक्सीन ना देना, उनके घर तक ना पहुंचना, क्योंकि आज राजीव गांधी जी की जो है पुण्यतिथि है, उन्होंने वैक्सीन प्रोग्राम चलाया था, वो बहुत सक्सेसफुल चलाया था, घर घर जाकर के वैक्सीनेशन हुआ था, तो क्या ये सरकार, हम ये जो ये अभी जो पूछा था ना सवाल जो लेडी जर्नलिस्ट थी, वो उसी का आगे का है, क्या कोई ऐसी नीति या कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस सेवा दल के माध्यम से जो कांग्रेस कर रही है, वो एक ये सुझाव है कि क्या हम मोबाइल मेडिकल सर्विसेज नहीं शुरू कर सकता प्रत्येक कांग्रेस का लोकसभा या राज्यसभा सदस्य और एमएलए एमएलसी?
जिससे ऐसे लोगों का पता लगाया जा सके या उनको तुरंत जो है वो मदद की जा सके। वैसे तो काम किया जा रहा है, श्रीनिवास जी कर रहे हैं। सॉरी सवाल लंबा हो गया, बट आई वांट द आंसर फ्रॉम मिस्टर वेणुगोपाल एंड मिस्टर खेड़ाती। सर्टेनली आई अप्रिशिएट योर कंसर्न अबाउट द शॉर्टेज ऑफ मेडिसिन एंड वैक्सीन एवरीथिंग। करंटली आवर MLAs, MLCs एंड MBs आर ऑन द जॉब। टुडे वी हैव गिवन अ स्टैटिस्टिक्स आल्सो। I have contacted all of the PCC president, CLP leaders all these days, and I am now that I am very much sure that all of our MLAs and MLCs and MPs are contributing for free medicine distributions and oxygen cylinders, distributing oxygen cylinders, and some places in concentrates also. And they are providing ambulances from their MLA fund and MLC fund. Personally, also some of the MLAs are giving ambulances from the personal front. Definitely we will accelerate this process in coming days. Definitely Congress legislature will be in the field for helping for the poor people in the medicine distribution and the needy things, for the needy things. Mr. Kheda, can you tell in Hindi? Mr. Kheda. Yes. Jaisa ki Venugopal ji ne kaha, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि एक समस्या लोगों को महसूस हो रही है, सही वक्त पे सही दवाई न मिलना। वैक्सीनेशन के बारे में तो अभी पूरी चर्चा हुई है, कैसे लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ पहल कांग्रेस पार्टी ने आज भी, इनफैक्ट जब हम बात कर रहे हैं तब किसी ने अभी भेजा, हमारे NSUI के साथियों ने गोवा में ये पहल शुरू की है कि एक व्हीकल्स शुरू करें जिसमें ये रजिस्ट्रेशन का काम वैक्सीनेशन के लिए। तो ये पहल जो है वो पूरे देश में हर कस्बे में हर जिले में कांग्रेस पार्टी बिल्कुल एक रूपरेखा तैयार कर रही है कि वैक्सीन को लेकर लोगों की किस तरह से सहायता की जा सके। जो नीति आपने देखी, नीति तो खैर दिख ही नहीं रही है, केंद्र सरकार की वैक्सीन की नीति, उस वजह से जो समस्याएं और दिक्कतों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। जी हाँ, बिल्कुल कांग्रेस पार्टी सजग है, उन दिक्कतों को देख रही है और उनकी दिशा में हम यथासंभव कदम जरूर उठा रहे। थैंक यू पवन जी। देयर इज अ लेडी, आई डोंट नो, अंजलि भाटिया जी। भाटिया जी, कैन यू हियर अस? यस सर, यस। हां, आइडेंटिफाई योरसेल्फ, व्हिच ऑर्गेनाइजेशन यू आर फ्रॉम? आई एम द पॉलिटिकल एंड बिजनेस डेली, दिस इज इंग्लिश न्यूज़पेपर। सर मेरे सिर्फ एक, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन। हाँ सर, मेरे सिर्फ एक क्वेश्चन है सर, कि मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जैसे दिल्ली के अंदर 1844 तक के जो है वैक्सीनेशन सेंटर तकरीबन ऑलमोस्ट बंद हो चुके हैं, कल आतिशी जी ने भी ये बोला। और एक सर वैक्सीनेशन की तो प्रॉब्लम्स है ही है दिल्ली के अंदर या अदर सारे पूरे भारत में ही है, लेकिन जो ब्लैक फंगस और व्हाइट फंगस की जो समस्या आ रही है उसको लेकर क्या आप लोग कहना चाहेंगे, क्योंकि उसके लिए भी लोगों की अब जाने जानी शुरू हो चुकी हैं। तो ऐसे में कांग्रेस इसको किस तरीके से देखती है? और सेकेंड सवाल ये है कि सर आज एक ऑक्सफोर्ड जिसने कोविशील्ड को लेकर बोला गया कि जहां दो डोज लेने के बाद भी जो हम लोगों को पूरी तरह से प्रोटेक्शन नहीं मिली तब भी लोग काफी मर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि तीसरी डोज जो है वो आपको पूरा प्रोटेक्शन, वो आपकी पूरी बॉडी के अंदर वो एंटीबॉडी तभी आपकी क्रिएट होगी। तो जब लोगों को दो ही नहीं लग रही, वहां तीसरे तक की कैसे बात की जा सकती है? जी, दिल्ली से संबंधित है आप सवाल। जी अंजलि जी, आपकी बात सही है, ये बात सिर्फ दिल्ली की नहीं है, शहरों में तमाम जगह से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि लोगों को स्लॉट्स नहीं मिल रहे, वैक्सीन सेंटर्स बंद हो रहे हैं। जो वैक्सीन की नीति रही अब तक केंद्र सरकार की, उसका खामियाजा पूरा देश भुगत रहा है, शहर हो या गांव हो या छोटे कस्बे। दूसरा, आपने जो ब्लैक फंगस और व्हाइट फंगस के विषय में कहा, जो तैयारी होनी चाहिए किसी सरकार की, ऐसी सरकार जिसके पास तमाम तरह के विशेषज्ञ हों, ऐसा देश जिसने पिछले 70 सालों में बहुत कुछ हासिल किया है, हमारे यहाँ के डॉक्टर विदेशों में नाम कमाते हैं जाकर, तो हमारे यहाँ कोई कमी एक्सपर्ट्स की नहीं है, हमारे यहाँ कोई कमी डॉक्टरों की नहीं है, हमारे यहाँ जो भारत में टैलेंट है वो पूरे विश्व को उससे फायदा होता है। लेकिन एक ऐसी सरकार है जिसकी राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं है, जिसकी राजनीतिक प्राथमिकताएं कुछ और,
ऐसी सरकार के चलते आज ये स्थिति इस देश में पैदा हुई है। अंजलि जी एक रहने दीजिए, एक सवाल और है, सिद्धार्थ काफी देर से वेट कर रहे हैं, हम खत्म करना चाहेंगे। सर मेरा सवाल वैक्सीन को लेकर दोबारा आप लोगों से ये है, बिकॉज ये बात तो अब ये बात सामने आ गई कि वैक्सीन की कमी है देश भर में, आप लोग डिमांड कर रहे हैं, लेकिन जो हमें जानकारी मिल रही है सूत्रों से कि अभी निकट भविष्य 2-3 महीने में नहीं मिलने वाली वैक्सीन की कोई, क्योंकि ग्लोबल टेंडर हर सरकार ने जो है तो राज्य सरकारें हैं उनके हाथ में आया दिया है, लेकिन कोई बिड नहीं आ रही है, ना मॉडर्ना ना फाइजर। स्पुटनिक एक आशा की किरण है, लेकिन स्पुटनिक के भी 2.5 लाख डोज आई हैं, कोलैबोरेशन किया है रेडीज के साथ और एक और फार्मास्यूटिकल कंपनी के साथ, प्रोडक्शन जुलाई में जाके शुरू होगा, अगस्त में सितंबर में जाके अवेलेबिलिटी होगी। लेकिन आप लोग भी, आपके पास भी जो स्टेट में सरकारें हैं जहां पर, छत्तीसगढ़ में 45 साल से कम लोगों को नहीं लग रहा वैक्सीन, तो क्या आप लोग उसके लिए क्या अल्टरनेटिव, आप व्हाट द कांग्रेस रूलिंग स्टेट्स आर लुकिंग फॉर द अल्टरनेटिव्स, विल यू प्लीज विल यू लेट द पीपल ऑफ द छत्तीसगढ़, लेट द पीपल ऑफ पंजाब, लेट द पीपल ऑफ राजस्थान गिवन द आंसर दैट यू डोंट हैव द मैक्स वैक्सीन एंड you will blame it on the center. So what's the alternatives with the Congress ruling states are looking for? Because your leader Rahul Gandhi is originally saying that the vaccination is the only tool to fight with this pandemic and to avoid the third wave, which is being predicted by the so many experts. Sir, you want to reply, Rudugopal sir? But definitely vaccination, we have, as per the Rahul Gandhi's and Madam Sonia Gandhi's direction, our government is very keen about the distribution of vaccine. Government of Chhattisgarh and Punjab and Rajasthan is working on that. But you know that the production of vaccination is clearly controlled by the union government. We know that. The vaccination distribution is also in the purview of the union government. We cannot give blame to the state, but state government is trying their level best to get maximum vaccinated other people in their respective states. Definitely, I think that coming days, there will be further exploration on for maximum vaccination, free vaccination from the state government. All the state governments have already declared for the free vaccination, but the availability of the vaccine is with the state government. Totally, that is in line with the central government. Some of the state governments are all giving open tenders, global tenders for the vaccination also. But that will take time, definitely. Therefore, anyway, we are exploring the possibilities of getting vaccinated maximum people in their respective states. But that in these things, government of India cannot run away from their responsibility to provide vaccine throughout the country. Thank you, sir. Siddharth, does that satisfy? सर श्योरली मैं सर सवाल पूछा है, जो आप लोगों की बात है वो व्यू अपने हम स्टोरी में रखेंगे, लेकिन मेरा फिर यही कहना है कि बिल्कुल अब 45 साल से कम के लोगों को अगर नहीं लगता है, और आप खुद ये आपके मुख्यमंत्री आपके नेता ये कह रहे हैं कि इस वेव के अंदर यंग इंडिया जो है less than 45 years वो सबसे ज्यादा हताहत हुआ है और आपकी स्टेट्स में नहीं लग पा रहा है, आपका व्यू जो है वो स्टोरी में अनसेटिस्फाइड। सिद्धार्थ बात आपकी सही है, लेकिन यह कह देना कि हम ब्लेम कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को गलत है। आपने देखा केंद्र सरकार ने किस महीने में ऑर्डर किया और कितना ऑर्डर किया, ये आंकड़े आपके सामने। क्या केंद्र सरकार को नहीं मालूम था कि क्या आवश्यकता होगी वैक्सीन की इस देश में? जब वैक्सीन का ऑर्डर करना चाहिए था तब पीठ थपथपाई जा रही थी, ये बार बार कहने में हमें बुरा लगता, लेकिन अब क्या करेंगे, बोलना तो पड़ेगा। आज कांग्रेस शासित प्रदेशों ने ही सबसे पहले यह घोषणा की कि हम मुफ्त में वैक्सीन लगवाएंगे। आपने 35,000 करोड़ जो आपने बजट में आवंटित किया था वैक्सीन के लिए, दीजिए ना उसका लेखा जोखा, पहला ऑर्डर कब और कितनी वैक्सीन का था, दूसरा ऑर्डर कब और कितनी वैक्सीन का था, ये बताएं ना, देश के साथ साझा कीजिए। कहां है पीएम केयर्स फंड, साझा कीजिए। सवाल तो पूछे जाएंगे, बात ब्लेम करने की नहीं है, बात जिम्मेदारी की है। अगर आपने कहा कि ड्राइवर सीट पर मैं बैठूंगा, तो जाहिर सी बात है अगर गाड़ी रुक गई तो सवाल आप ही से पूछे जाएंगे कि गाड़ी आगे क्यों नहीं बढ़। शुक्रिया सर। ओके
I think आपके सारे सवालों के जवाब हो गए हैं सर. I would like to thank both of you. प्रणाम सर. प्रणाम सर. जयनेन्द्र. जयनेन्द्र सर, the last question. एक क्वेश्चन नहीं है मेरा, एक छोटा सा ये बस पूछना था कि जो लेखा जोखा जो रिपोर्ट कार्ड दिया गया है राहत अभियान का, ये क्या एक साल का है, सवा साल का है, कितने महीनों का है, वो बस एक मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए. पवन जी, कितने महीनों का रिपोर्ट कार्ड? हाँ, ये पिछले एक महीने से अप्रैल के महीने का ये पूरा रिपोर्ट कार्ड है. इसमें आपको जब हम देंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये एक महीने से क्या हो रहा था और आज क्या किया गया, और आने वाले वक्त में भी जब तक ये पैंडेमिक है कार्य जारी रहेगा और आपको हम साझा करते रहेंगे अपने आंकड़े. लेकिन ये जो आपको आंकड़े आज दिए जा रहे हैं पिछले एक माह के आंकड़े. थैंक यू. थैंक यू वेणुगोपाल सर. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सर. थैंक यू.